अच्छा जी, ऐसा है क्या? भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? तो भाई अगर तुम अपने वीडियो में ऐसे साउंड इफेक्ट्स का यूज नहीं कर रहे हो तो बहुत बड़ी बेवकूफ़ी कर रहे हो। तुम मेरे वीडियोस को जाके चेक कर सकते हो कि जिन पर भी मैंने ऐसे साउंड इफेक्ट्स का यूज किया है उनके व्यूज लाखों में गए हैं, जिन पर नहीं किया उनके 10 या 20,000। बात तो सही है। तो अगर तुम भी चाहते हो कि तुम्हारे वीडियो पे लाखों में व्यूज हैं तो ऐसे साउंड इफेक्ट का यूज अपने वीडियो में करना स्टार्ट कर दो। और अगर तुम ये जानना चाहते हो कि ऐसे साउंड इफेक्ट्स मिलते कहाँ से हैं तो उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी डाल रखा है, तो जाकर चेक कर लो। और इस ट्रिक का यूज करने के बाद अगर तुम्हारे वीडियो पे लाखों में व्यूज हैं तो आकर